बहुत सारे लोगों को ड्रिल मशीन की रिक्वायरमेंट है। ड्रिल मशीन हमारे पास आ चुकी है। जो ड्रिल मशीन आप घर पे भी यूज कर सकते हो, ऑफिस में भी यूज कर सकते हो, प्लाईवुड पर ड्रिल करेगा, दीवार पे भी ड्रिल करेगा। आपको लाइव डेमो बताता हूँ, ये बहुत ज्यादा अच्छी चीज है होने वाली है। ये इस टाइप की ड्रिल मशीन आएगी, टोटल 2 बैटरी साथ में आएगी। बैटरी से आपको लगानी है ऐसी और ड्रिल चालू हो जाएगी। जैसे कि आपको बताता हूँ मैं, ये इस टाइप की आने वाली, ये नोजल्स आने वाली, ये देख सकते हो अंदर बहुत सारा अलग अलग अपार्टमेंट आएंगे, जिससे स्क्रू टाइट कर सकते हो, लूज कर सकते हो, नट बोल्ट भी टाइट लूज कर सकते हो। इस वजह से भी लाइव डेमो होता था। आप देख सकते हो मैंने ड्रिलिंग का लगा दिया अपार्टमेंट। आप देख सकते हो मैं ड्रिल करना, ये देख सकते हो मैं ड्रिल कर रही है तो इजी, बहुत ज्यादा इजीली एकदम होल कर सकता हूँ मैं। देखो बहुत ज्यादा इजीली आप इससे कहीं पे भी ड्रिल कर सकते हो। अभी जस्ट हमने दीवार में डेमो किया था। आप इजीली कहीं पे भी ड्रिल कर सकते हो। बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट साइज है। 2 बैटरी आएगी, इस टाइप का डब्बा आएगा। 10 पीस का कार्टून है। किसी को भी चाहिए ऑनलाइन मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, उस पर मैसेज करके डीएम कर सकते हैं आप मुझे।